हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि थोड़ा सब्सक्रिप्शन बढ़ जाए। और कल संडे था, आप लोगों को पता है कल तो संडे की छुट्टी होती ही है। और आज भी छुट्टी है। गुरु तेग बहादुर शहीदी दिवस आज है 28 नवंबर, तो उसकी आज छुट्टी है। तो इन 2 दिनों को मैंने कहा अच्छे से यूज कर लिया जाए, क्योंकि NBS का टाइपिंग है, मैं आपको बता चुका हूँ। 13 तारीख को 13 दिसंबर को उसका टाइपिंग है, तो उसी की प्रैक्टिस मैं कर रहा था। कल संडे था तो कल मैंने कुछ ज़्यादा ही प्रैक्टिस कर दिया। 5 से 6 घंटे लगातार टाइपिंग ही करता रहा, क्योंकि टाइपिंग में मुझे प्रॉब्लम क्या आ रही है, वो सभी को आ रही होगी। जब आप स्पीड को मैनेज करते हैं तो वहाँ पर एरर ज़्यादा हो जाता है। जब हम एरर को थोड़ा मैनेज कर पाते हैं तो स्पीड डाउन हो जाती है। तो इसी को थोड़ा मैनेज करने के लिए मैंने कहा थोड़ा अच्छा प्रैक्टिस कर लिया जाए। तो कल 5 से 6 घंटे प्रैक्टिस की तो हुआ क्या, ये उंगलियां थी इस हाथ की, तो ये काफ़ी दर्द करने लगी। सुबह मैंने कहा तो थोड़ा 1-2 प्रैक्टिस सेट और दे देते हैं, तो ये काम करना ही बंद हो गई। थोड़ी देर जब आप करेंगे तो ये मतलब अगर 5 मिनट का भी प्रैक्टिस इस पर करते हैं, कीबोर्ड सामने रखा हुआ है, तब भी ये मतलब 5 मिनट भी ये उंगलियां इस समय काम नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि 5 से 6 घंटे तुरंत। इससे पहले थोड़ा बहुत करता था प्रैक्टिस, इतना नहीं करता था टाइपिंग का। तो चलिए शाम तक देखते हैं, थोड़ा हो जाएगा, नहीं तो कल तक तो हो जाएगा। तो कोशिश करेंगे कि हम डेली 2 से 3 घंटे करें, और तभी हो पाएगा। अगर लगातार करेंगे 5 से 6 घंटे तो यही इसकी हालत हो जाएगी। समय कम है और रिस्क यहाँ पर मैं लेना नहीं चाहता। आगे देखेंगे जो भी होगा, फिलहाल में टाइपिंग में अपना देते हैं 100%। तो यही है। बाकी कुछ आप लोगों ने भी कमेंट किया था, जो NBS की टाइपिंग देने जा रहे हैं। आप लोगों को पता है सेक्टर 62 में नोएडा में ही सभी की टाइपिंग होने वाली है। तो सभी लोग मिलते हैं, और अलग अलग दिन हो सकता है, कुछ लोगों की 12 दिसंबर को है, कुछ की 13 दिसंबर को है। तो चलिए, और कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए हम लोग मिलते हैं। थैंक यू।